house, second देखते हैं, what is a tent, tent क्या होता है, तो tent is made of canvas और plastic, tent तंबू, is means made, means बना होता है, canvas और plastic, tent canvas और plastic से बना होता है, what is an igloo, igloo क्या होता है, an igloo is made of ice, an igloo means, igloo is means, made means, बना होता, of means, ice means, बर्फ से, एक igloo किस से बना होता है, बर्फ से बना होता है, तो अगर पूछेगा, what is an igloo, तो आप लिखोगे, an igloo is made of ice, आईए देखते हैं, आपका homework क्या है, would you like to live in a house board, क्या आप house board में रहना पसंद करते हो, यदि पसंद करते हो, तो yes ल केरवन मैंने बताया था, इसमें wheels होती हैं, और इसकी साय तो सापेकस्तान से दूश्रा स्थान पर जा सकते हो, ठीक, लिख देना, केरवनी has wheels, अकर, केरवन can be driving from one place to another place, आईए, और homework देखते हैं, आपको ये भी करके लाना है, तिक दा correct answers, फस्ट क्या है, we feel safe, टिक दा correct answers आपको करके लाना है, फस्ट क्या है, we feel safe, oblique, unsafe in our house, हम अपने घरों में safe, सुरच्छित मैसूस करते हैं, या असुरच्छित, safe रहते हैं न, तो safe या टिक किया गया है, Second है, long ago people lived in flats, oblique caves, long ago means बहुत समय पहले people, लोग lived means रहते थे, in means में, flats में रहते थे, या caves means गुफाओ में, बहुत समय पहले लोग कहां रहते थे, गुफाओ में रहते तो इस पे caves पे टिक करोगे, Third है, a house made of mud and straw is a पक्का, oblique कच्चा हाउस है, कीचर से कौन सा मकान बना होता था, कच्चा हाउस बना होता था न, तो कच्चा हाउस पे टिक करोगे, Fourth है, house in hot places have flat, oblique, slopping roofs, hot places पे वहां की छटे कैसी होती थी, flat होती थी, सापाट होती थी न, तो इस पे flat पे टिक करोगे, A bungalow is a small oblique big house, bungalow कैसा होता है, big house होता है न, उसमें बहुत से room होते हैं, many rooms होते हैं, इसलिए big house होता है, तो इस पे big पे टिक करोगे, A caravan oblique house board is a house on wheels, तो किस house में wheels होते हैं, caravan में न, तो इसमें caravan पे टिक करोगे, बस इतना ही करना है आपको, ओके थैंक्यू,